20 years old, more than that, in the year 1890s. But the cave itself is very old, like 400 million years old. Yeah. So this place was discovered by Indian traders. So he said that this one, the cave, is a perfect place to have a Lord Murugan temple inside. Yeah. So you can see it's a very colorful temple. But let me remind you, there are two animals that you have to be careful about. One is the pigeon and one is the monkey. Yes, the monkeys. So either of the animals are our friend and our foe. Pigeons, you can feed them. Yeah, they sell some seeds for you to feed the pigeons, no problem. But be careful, when they got too excited, they might poop on you. Okay, so that you have to be very careful. But you can play with them, no problem. And another one, monkey, please do not feed the monkey, you might get hurt. So if they see some snacks on your back, they will snatch your bag also. They get very aggressive. Yeah. Spikes, no. But if you are willingly to give them, then they will take it. So alright, there are a lot of people today, but if you want to go up to the temple, make sure that you wear something decent. If you are wearing skirt above the knees, if you have some shawl to cover it up, please cover it up, or else you can rent scarves available. Yeah. As for the slippers, the shoes, you are allowed to go inside with the shoes on the staircase. But if you want to go inside the temple, then you have to take off your shoes. It's a normal temple and the mosque place. So the bus will only be here. The bus will not be going anywhere. If you couldn't find the bus, please look for me. I will be here. But I will not go up. Okay, later I'll get very thirsty. Okay, today right now is 10:03. Can I get everyone come back 10:45? That's enough time to go up. Yes, that is enough, more than enough time for you to go up and come back. Yeah, 10:45, please come back. स्वागत करते हैं आप सबका हमारे इस चैनल में, जिसका नाम है मिशन 50 बिफोर 50। तो ये अंग्रेजी की कमेंट्री आपने सुन ली होगी और इसमें लगभग वो सारी बातें बता दी गई है जो अभी मैं आपको और हिंदी में क्लियर करूँगा। इन्होंने बताया कि अभी 10 बजे हैं, 10:03 हुए हैं और 10:45 तक का इन्होंने टाइम दिया, यानी लगभग 45 मिनट दिए हैं इस बटू केव को घूमने के लिए। ये आपको मैं दिखा दूँ, हमारी बस जो है वो इस प्रकार से नज़र आती है और बेहतरीन खूबसूरत बस, मतलब मज़ा आता है इसके अंदर बैठने में। फुल एसी चल रहा है और एसी आपके ऊपर है, यानी बड़ा अच्छा उसका सब कुछ है। ये इधर से आपको मैं दिखाऊँ, इसका पहाड़ बिल्कुल कई बार ऐसा महसूस होगा शायद आर्टिफिशियल है, लेकिन नहीं, पहाड़ वाकई में खूबसूरत है और इसको जैसे भी कटनी छटनी करके बनाया है वो काफ़ी ठीक इसके अंदर दिख रहा है। चलते हैं हम इसके प्रवेश द्वार की तरफ, जहाँ पर बटू केव उसका एंट्रेंस है, बटू भगवान है और काफ़ी कुछ इसका इतिहास या जो कुछ भी है वो यहाँ आपको कई जगह पे बोर्ड्स लग रहे हैं या कई जगह इनके बारे में बुक्स वगैरह भी ये सब मिल जाएंगे। ये इन्होंने भी बताया था बंदर से थोड़ा सावधान रहें, अगर खाने पीने की चीज़ देते हैं तो हो सकता है कि वो कहीं झपट पड़े या लाइक कुछ भी ऐसा हो सकता है, इसलिए सावधानी में सुरक्षा बहुत जरूरी है। देखते जाएंगे आप मेरे साथ। अभी ये ठीक ठाक लिमिट का वीडियो है, लगभग 6 मिनट का आसपास में ये वीडियो कवर करूँगा। 5-6 मिनट जो भी होंगे आप देख सकते हैं। ये पूरा मार्केट इधर मेरे साथ, मैं इसकी एंट्रेंस तक आपको दिखाऊंगा, फिर एंट्रेंस के बाद के लिए अलग वीडियो बनाएंगे जहां और अलग पूरी इसमें नॉलेज होगी, तो वो सारी चीज़ें आपको दिखती चली जाएगी। तब तक हम लोकल मार्केट कवर कर लें ताकि ये सारी चीज़ें आपको बिल्कुल यहाँ पर दिख जाएँ। कुछ हमारे इंडिया का जैसा मार्केट है, आप कैसा भी समझ सकते हैं, किसी भी फेमस जगह का, चाहे आप लाल किले के पास देखें, ताजमहल के पास देखें या बॉम्बे देखें, किसी भी शहर को आप देख सकते हैं जैसा होता है वैसा है लगभग। ये नारियल पानी आपको यहाँ भरपूर मिलेंगे क्योंकि साउथ इंडियन कल्चर है, तो नारियल पानी एक फेमस यहाँ का होता है, यहाँ पर भी है, अपने यहाँ भी होता है। तो धार्मिक तीर्थ स्थल लगभग सभी एक जैसे होते हैं, ये तो निश्चित है। और ये इस देश का पहला हम धार्मिक स्थल देख रहे हैं जो हिंदुओं के लिए है। और अभी इन्होंने बताया था कि काफ़ी पेंट वगैरह इन्होंने कराया है, बिल्कुल रंग बिरंगा सब कुछ कर दिया है, तो वो मैं आपको यहाँ दिखाने वाला हूँ। तो अब हम यहाँ से प्रवेश कर लेते हैं। ये आपको दिख रही है, सबसे पहले कबूतरों ने हमारा स्वागत किया है
आप इनको कुछ दाना वगैरह डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं यहाँ से लेकर के। सभी प्रकार के सभी अलग अलग कलर के कबूतर हैं, मलेशियन कबूतर आप इन्हें कह सकते हैं। इंडिया वाले आप जानते हैं कुछ वाइट और कुछ वो हमारा जो ग्रे कलर है, लेकिन यहाँ सभी तरह के। ये कुछ शायद मार्केट बना हुआ, जैसा कि हमारे यहाँ भी होता है, बड़ी बड़ी शॉप्स इस साइड की होती है टूरिस्ट के लिए। और ये भगवान बटुक, जिनके नाम पर ये जगह है बटुक केव्स। ये इस पहाड़ के यहाँ पर बहुत ही सुंदर दृश्य के साथ में मूर्ति स्थापित की गई है और टूरिस्ट अपने अपने हिसाब से यहाँ पर आनंद ले रहे हैं, फोटो खिंचा रहे हैं, सेल्फियों का जमाना है। ये सारी चीज़ें देखिए, ये कोई कबूतरों को उड़ाते हुए चली गई। चलिए, अच्छी बात है। तो ये है वीडियो यहीं तक। अब हम इसके बाद आगे शुरुआत करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। ओके, बाय बाय।